अस्सलाम दोस्तों, मैं हूं शफीक गुल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल शफीक बहावलपुरी। आज आपको कुकिंग की रेसिपी में बता रहा हूं। तो आज थोड़ा सा दिल कर रहा था कुकिंग की जाए, तो मैं जो है बना रहा हूं क्रंची क्रिस्पी पोटैटो बॉल्स, और इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएंगे। ये लंच में हल्का फुल्का आप लंच कर सकते हैं इसके साथ, जैसे या शाम की चाय में इसको आप ले सकते हैं। उसको बड़ा एंजॉय करेंगे आप इंशाल्लाह। ये शॉर्टकट है बड़ी, जैसे हम समोसे खाते हैं या पकोड़े खा लेते हैं, उससे थोड़ी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम में थोड़ी सी समझ कोई ना कोई हो सकता है अप डाउन। तो लेकिन ये जो आपको रेसिपी बताऊँगा इंशाल्लाह हल्की फुल्की है और डाइजेस्ट बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाती है इंशाल्लाह। मज़ा आएगा आपको ये बनाते हुए भी, और जब आप खाएँगे तो आपके गेस्ट खाते हैं या आप खुद खाएँगे तो वो भी पसंद करेंगे, आपको ज़रूर दाद भी देंगे और आपकी जेब में 100 रुपये का नोट भी डाल के जाएंगे। चलें भी मैं दिखाता हूँ आपको इंग्रेडिएंट्स और इसकी तैयारी शुरू करते हैं। जी दोस्तों, सबसे पहले आपने इसको जो है ना कट प्लस के स्टाइल में पोटैटो को आपने कट कर लेना है। ये देखें आलू को हम काट रहे हैं, और ये देखें पहले इनके छिलके उतारने हैं, उसके बाद इनको काट लेना है अच्छे तरीके से। और ये देखें ये है इंग्रेडिएंट, ये साल्ट है और उसके साथ बेक पाउडर है जिसको मैदा कहते हैं, और ये पोटैटो हैं। इनके छिलके उतार के इनको हमने कटलेस के स्टाइल में काट लेना है और फिर इनको बॉयल करेंगे। देखते रहें, बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है, इंशाल्लाह आप खाएँगे तो बड़ा मज़ा आएगा आपको। बड़े टेस्टी, जिस तरह नगेट्स नहीं होते चिकन नगेट्स, उस तरह का टेस्ट बनेगा। ये देखें मिशाल छुरी भी दिखा रही है, तो ये देखें नाइफ़ कह रही है, ये नाइफ़ है। और ये इंग्रेडिएंट्स हैं, 2 इंग्रेडिएंट्स हैं, ज़्यादा भी नहीं है। बड़ी शॉर्टकट रेसिपी है, बड़ा समझो आप इंजॉय करेंगे इससे। इधर करो ना, ये देखें जी आलू को हम इस तरह काटेंगे पहले सारे कटलेट स्टाइल में। ये छोटे बच्चों की, जो बच्चे होते हैं ना 1 1.5 साल के, 2 साल के जिनकी एज है, उनको भी आप पहली ग़िज़ा के तौर पे दे सकते हैं। तो थोड़ा सा ये सॉलिड भी है। इसके 2 तरीके हैं, इसको आप साल्टी कभी कर सकते हैं, क्रिस्पी भी कर सकते हैं, और समझ लें आप इसको स्वीट भी बना सकते हैं। अगर मीठा बनाना चाहें तो ये मीठा भी बन जाएगा, तो लेकिन हम इसको बना रहे हैं आज नमकीन। ये सारे हमने जो पोटैटोस थे उनको कटलेट स्टाइल में काट लिए है, इसमें पानी डाल दिया, थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये बहुत जल्दी ये गल जाएँ और इनके जो है बिल्कुल ये मैश हो जाएंगे सारे आलू जो है ना, पर पतले पतले हैं तो ज़बरदस्त तरीके से ये मैश होंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट जो हमारी रेसिपी है वो कंटिन्यू होगी। तो आज जो है टेस्टी क्रंची पोटैटो बॉल्स आपको बना के दिखाऊंगा, और खिला तो नहीं सकता। अगर आप मेरे पास आएंगे तो मैं आपको ज़रूर बना के खिलाऊँगा। और भी काफ़ी सारी चीज़ें बना सकता हूँ खाने में, चिकन कढ़ाई बना सकता हूँ, बीफ कढ़ाई बना सकता हूँ, मटन कढ़ाई बना लेता हूँ, और कीमा बना सकता हूँ, उसके अलावा सोना बना सकता हूँ। ये मिसाल तैयारी कर रही है गैस जलाने की, और पीछे से ये अलार्म भी बज चुका है विसिल का, तो जल्दी करें, गैस भी जाने वाला है। थोड़ी सी स्पीड तेज़ करें और इसको ताकि हम तैयारी शुरू कर सकें। तो चलें बढ़ते हैं जी अपने कुकिंग की तरफ और दिखाते हैं आपको अपने नमूने। ये दोस्तों ज़रा पानी की प्यास लग रही थी, मैंने अपनी बेटी से कहा मुझे ज़रा ठंडा पानी पिलाए, तो मिशाल मुझे अभी पानी पिला रही है। देखें थोड़ी सी खोल रही है और पानी निकाल लिया है, और अब मुझे पानी पिलाएगी। दोपहर का खाना भी तैयार हो गया है, कीमा और आलू माय फेवरेट। तो वो चिकन बॉल्स के चक्कर में मैं खुद पड़ा हुआ हूँ, उसको मैं खुद ही रेसिपी तैयार करूँगा। तो दिल तो बहुत कर रहा है जी पहले मैं खाना खा लूँ, लेकिन पहले मैं कोशिश करूँगा कि पहले वो बनाई जाए जो रेसिपी मैंने आपको बताई है। ये कीमा और आलू तैयार हो चुका है, खाना रोटियाँ भी पक चुकी हैं गर्मा गर्म, और मिशाल मुझे पानी दे रही है। अब जल्दी करो मिशाल, ठंडा पानी पी रहे हैं यार, गर्मी है ज़रा, पानी पी लूँ। हाँ ये पानी पी लिया। अब बढ़ते हैं जी कुकिंग की तरफ। देखें जी ये कुकर में हमने
वो जो पोटैटोज़ कट किए हुए थे वो अब इसमें बॉयल हो रहे हैं। 5 से 6 मिनट लगेंगे, इसमें बॉयल हो जाएंगे। उसके बाद फिर हम फर्दर प्रोसेस जो है फिर वहाँ जा करेंगे। मिसाल मेरी को असिस्टेंट है, ये मेरे साथ कुकिंग करा रही है। ठीक है जी, ये कुकर देख रहे हैं। थोड़ी देर बाद तो इंशाल्लाह ये रेडी होंगे, फिर आपको मैं फर्दर बताऊँगा। तो ये आज लंच में ना फ्रूट भी काफ़ी सारे आ गए। असल में वालदा की थोड़ी सी तबीयत डाउन थी तो उनके लिए हम फ्रूट ले आए हैं। सारे घर वाले खाएंगे। मिशाल भी बनाना खा रही है। ये देखिए, ये तौकीर बैठा हुआ है, मोबाइल चला रहा है। तौकीर कैसे हो? पाकिस्तान के मैच के बाद तौकीर बड़ा खुश है और दुआ कर रहा है कि पाकिस्तान इंडिया का फ़ाइनल हो, फिर हम ऊपर ज़बरदस्त व्लॉग भी बनाएं, आपसे गपशप भी लगाएं और इंजॉय भी करें। ये देखिए, ये दूध पड़े हुए हैं, ये हम इसकी दही बनाते हैं। और ये फ्रूट, फ्रेश फ्रूट हैं, ये बड़े ज़बरदस्त तरीके से। चल हम देख रहे हैं, ये मिशाल बैठी हुई है, बड़े मज़े कर रही है केले खाने के। और अयान सोया हुआ है। ये देखिए, ताज़ा फ्रूट हैं, ये एप्पल है, ग्रेप्स है और बनाना है। देखें, ये मेरी वालदा ने बड़े प्यार से मुझे अंगूर दिए और मैं खा रहा हूँ। तो मैं चाचू को पानी पिलाऊंगी। दूध खा रहा हूँ और वीडियो भी बना रहा हूँ। मैंने कह रहा था देख सकते हैं आप, बड़े ज़बरदस्त अंगूर हैं। कितने लंबे अंगूर हैं यार, और बड़े रस भरे अंगूर हैं, बहुत मज़ा आया। ये देखिए, कुकर नीचे आ गया है और कुकर से निकल रहे हैं धुएँ। इसमें से आलू अब तकरीबन बॉयल हो चुके हैं। ये कॉर्नफ्लोर भी हम डालेंगे इसमें। ये देखिए, मिसाल लेकर ठहरी हुई है, ये भी थोड़ा सा डलेगा और जिससे ज़बरदस्त टेस्ट बनेगा। आलू जो हमने बॉयल कर लिए थे, अब वो हम डाल रहे हैं एक बाउल में। साथ चाय भी बन रही है। यार क्या इंग्रेडिएंट्स हैं आज, तो मज़ा आ रहा है लंच का, लंच के इंग्रेडिएंट्स का। ये देखिए, अब आलू आ चुके हैं, ये इसके कुकर स्टाइल में बॉयल हो चुके हैं। गर्म बड़े हैं ये, तो मैं उनको थोड़ा सा ना बाकी इसका जो प्रोसेस है वो मैं कंटिन्यू करता हूँ। लेकिन जहाँ जहाँ आलू पड़े हुए हैं उनको हम करेक्ट कर लेंगे। और ये है जी बेकिंग पाउडर, मैदा, और ये हम इसके अंदर मिक्स कर देना है। ये हस्बे ज़रूरत हम डालेंगे नमक, टेस्ट के मुताबिक ताकि ज़्यादा भी ना हो जाए। और उसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा डालो ताकि मज़ेदार बन जाए। आप इसमें अगर लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं करना चाहें तो, लेकिन हम इसको थोड़ा सा इससे बनाएंगे लाल मिर्च, तो लाल मिर्च नहीं डालनी, क्योंकि थोड़ा सा इसका टेस्ट आउट हो जाएगा, पकौड़े टेस्ट आ जाएगा, नगेट्स में जाएगा। ये देखिए, कॉर्नफ्लोर है, तो ये थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे। मैदा में पहले डाल दिए। ये देखिए, बाहर भी निकल रहा है, तो प्रेशर है, तो ये करेंगे इसको बंद और अब इसको करेंगे मिक्स। इसको मिक्स करना है। ये बड़े गर्म है आलू, गर्म आने से थोड़ा भी ठंडे पानी फिर भी गर्म चल रहा है। इससे ज़्यादा तो मैडम मुझे मिल चुका है कि गैस जाने वाला है, अगर आप स्पीड थोड़ी सी आप क्विक करें, गैस सिलेंडर जिंदाबाद करेंगे। वो गैस ही बड़ी महंगी है, आप समझें। अच्छी तरह करेंगे मिक्स। लेकिन ये हमें जो पोटैटोस बॉयल किए थे, अब इनको पहले कट करेंगे। ठीक है जी, ये इतने इतने हम इनके पीस कर लेंगे। ये देखें, ये पीस हो गए हैं, सब के पीस कर देंगे अलग अलग छोटे छोटे। ठीक है, ये क्योंकि नरम है थोड़े से,
इस वजह से पीस करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। ये देखें, ये करके अब हम लेंगे जी ये कांटा, इसके साथ थोड़ा सा इस पर स्टाइल बनाएंगे। ये ऐसे करेंगे, ये स्टाइल ऐसे करेंगे। अगर ये थोड़ा सा हम फ्रीज़ कर लेते हैं ना फ्रीज़र में, तो फिर बड़े ज़बरदस्त बनने थे। ये देखें, ये इस पर थोड़ा सा निशान बनाना है हमने, उससे ये है कि इसकी लुक थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। ये देखें जी, जब फ्राई होंगे तो फिर तो ये खाने में इतना मज़ा आएगा कि क्या आप मैकडोनल्ड पे जाते हैं और क्या आप KFC पे जाते हैं। ये नहीं खाया तो फिर आपने क्या नहीं खाया? कुछ नहीं खाया। मिसाली बोल, कुछ नहीं खाया। वेरी गुड। अब इसको कैसे करने, इसकी जगह ही नहीं है, तो हम इसको शुरू कर रहे हैं फ्राई करने के लिए। इसमें डालेंगे तो ये हमारे पास, ये देखिए जी, ये कुकिंग ऑयल वो गर्म हो रहा है और गैस हस्बे रिवायत जा चुका है और हम सिलेंडर पे बना रहे हैं। इसको फ्राई कर रहे हैं। ये देखें जी, इनकी कितनी खूबसूरत शक्ल हो गई है, देखने में भी प्यारे लग रहे हैं। तो दोस्तों ये देखते रहें। इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के हम इसको डाल रहे हैं। तो चेक करते हैं कि ये ऑयल जो है गर्म हो गया, इससे अंदाज़ा हो जाएगा। पहले जो हमने एक लोफ डाला है इससे पता चल जाएगा। 4 की हम वो करेंगे या 5 डालेंगे, ताकि ये आपस में गुड मुड ना हो जाए, मिक्स ना हो जाए, फिर वो टूटने की ख़तरा होगा। ये दोस्तों देखें आप, थोड़ा सा इसका जब कलर चेंज होगा तो फिर हम इसको इसकी साइड को चेंज करेंगे। और देखें ये अब ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है और ये साइड भी तकरीबन ये समझने हाफ फ्राई हो चुके हैं। देखिए जी, मुझे मेरी भाभी चाय भी दे गई हैं, हम कुकिंग भी कर रहे हैं और चाय भी साथ साथ पिएंगे। कितना ज़बरदस्त इनका कलर हो गया अब तो, डार्क ब्राउन। तो ज़बरदस्त यार, देखने में इतने प्यारे लग रहे हैं तो खाने में तो और भी प्यारे होंगे। वैसे मैंने एक चोरी खाया है, विशाल मुझे लेके यहाँ से ले गई और मुझे दिया। बड़े ज़बरदस्त हैं यार, टेस्टी हैं, क्रंची हैं, क्रिस्पी हैं, स्पाइसी हैं। हमने स्पाइसी इसलिए नहीं रखा कि ये पहली ट्राई थी, तो इस तरह से थोड़ा सा इनका टेस्ट डिस्टर्ब ना हो जाए। ये देखें, ये ज़बरदस्त किस्म के ये नगेट स्टाइल में पोटैटो बॉल्स रेडी हैं। केचप पड़ा हुआ है, साथ मायोनीज पड़ा हुआ है और बड़ा यमी स्टाइल बन रहा है। खाने में बड़ा मज़ा आएगा और आवाम जो है फुल इसको खा भी रही है थोड़ी थोड़ी, और हम आपको भी दिखा रहे हैं ज़बरदस्त तरीके से। तौकीर भी मेरे साथ है। नहीं, ये खाएँ, आपको कैसा लगा इसका टेस्ट? बहुत अच्छे हैं, ज़बरदस्त हैं, अच्छा रहता है काफ़ी। तो एक न्यू डिश बनी हुई है तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना बेहतरीन है। तो इसके साथ एक और चेक करता हूँ, क्योंकि इतनी प्यारी बनी है कि दिल करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा खाएँ। ये देखिए, नवीन भी ट्राई कर रहा है और साथ मिशाल भी खा रही है। तौकीर कैसा लग रहा है यार टेस्ट इसका? खा तो रहे हो, कोई बोलो भी सही। बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त, एक यूनिक चीज़ है, एक नई चीज़ हमने बनाई है और सारे इसकी तारीफ़ें कर रहे हैं। तो इसमें जो है मिशाल ने बड़ी मेहनत की है, भाग के हमें चीज़ें ला के दी हैं जो ज़रूरत की चीज़ें थी। और देखें ये खा रहे हैं सब, तो मैं भी खाऊंगा, ठीक है। चलो जी, ये आज की थी हमारी डिश, टेस्टी क्रंची। अगर स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें काली मिर्च का इजाफा कर सकते हैं और थोड़ा सा अगर वो भी डाल सकते हैं, चाट मसाला डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। तो इंशाल्लाह और भी इसकी स्पाइसी होगी। हमने लेकिन साल्टी बनाया थोड़ा सा इसको, तो बड़ा ज़बरदस्त इसका टेस्ट बना। तो आप भी ट्राई करें, इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आएगा। तो स्टे ट्यून और मिलते हैं अगले व्लॉग तक। उस दीजिए इजाज़त। शफीक गुल को इंशाल्लाह मिलेंगे नए प्रोजेक्ट पे आपके साथ और शेयर करेंगे अपने दिल की बातें। स्टे विद अस, गुड बाय।